नमस्कार दोस्तों, ऑनलाइन मेडिसिन रिव्यू चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको ब्रेकअप रेड कफ सिरप के बारे में बताऊंगा। दोस्तों ये जो ब्रेकअप रेड कफ एक्सपेक्टोरेंट मार्केट में आता है, ये लुपिन कंपनी का आता है। 100 ml का बॉटल का पैक रहता है। ये जो 100 ml का बॉटल का पैक मार्केट में आता है उसकी कीमत रहती है 66 रुपीज़ यानी 66 रुपये। तो दोस्तों पूरी जानकारी लेंगे। दवा क्या चीज़ के लिए चलती है, इसका यूज कैसा करना है, इसका इफेक्ट क्या है, इसका साइड इफेक्ट क्या है। सबसे पहले ये दवा डॉक्टर के सलाह के अनुसार डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पे लेनी चाहिए। ये दवा आपके नज़दीकी केमिस्ट के दुकान में, मेडिकल स्टोर में आपको मिल जाएगी। इसके यूजेस के बारे में देखेंगे क्या चीज़ के लिए चलती है। तो दोस्तों ये जो ब्रेकअप रेड कफ एक्सपेक्टोरेंट मार्केट में आती है, ये मेनली कफ के लिए चलती है। कफ से रिलीफ देने का काम यह दवा करती है। दोस्तों अगर आपको खांसी है, खांसी से जुड़ी सर्दी है, गले में खराश है या खांसी से जुड़ी और भी कुछ तकलीफ है, तो उसको छुटकारा पाने के, उसको रिलीफ देने का काम ये दवा करेगी। दोस्तों इसके कंटेंट के बारे में देखेंगे। ये जो ब्रेकअप रेड कफ सिरप कफ एक्सपेक्टोरेंट मार्केट में आता है, इसके कंटेंट के बारे में देखेंगे। दोस्तों इसके अंदर टर्बिटोलाइन सल्फेट, ग्यूआफेंसिन, ब्रोमेक्सिन एंड मेंथोल, 4 कंटेंट 4 इंग्रेडिएंट से बनी दवा है। बहुत ही बढ़िया कॉम्बिनेशन कंपनी ने किया है। दोस्तों इसके साइड इफेक्ट के बारे में देखेंगे। ये दवा से आपको क्या दुष्परिणाम हो सकते हैं। ये दवा की वजह से आपके पेट में गड़बड़ हो सकती है, जान मचल सकती है, डिजीनेस आ सकता है। दोस्तों और भी कुछ साइड इफेक्ट, कुछ रिएक्शन, एलर्जी आपको नज़र आती है तो अपने नज़दीकी डॉक्टर से मुलाकात कर सकते हैं। दोस्तों इसके डोसेस के बारे में देखेंगे, कैसा लेना है, कैसा यूज करना है। दोस्तों 5 ml से लेके 10 ml तक, 5 to 10 ml ट्वाइस इन अ डे, दिन में से 2 बार आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आपकी ज़रूरत के अनुसार 5 ml से 10 ml का डोज इसका ले सकते हैं। दोस्तों डोसेस के लिए आप अपने डॉक्टर का भी सलाह ले सकते हैं। तो बढ़िया कॉम्बिनेशन है जो कफ है, कफ से रिलीफ पाने के लिए। तो दोस्तों ऐसे ही आने वाले बहुत से प्रोडक्ट के बारे में मैं आपको जानकारी देते रहूँगा, इसलिए आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Please subscribe my channel. Thank you for watching my video.